الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما وقال تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم آت نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله معزز و محترم حاضرین جمعہ دینی اور اسلامی بھائیو نوجوانان اسلام پردہ نشین خواتین اسلام آج کے خطبہ جمعہ کے لیے سورۃ الفرقان کی آیت کریمہ کی تلاوت کی گئی ہے جس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب بندوں کی ایک دعا کا تذکرہ فرمایا ہے کہ اللہ کے جو محبوب بندے ہوتے ہیں وہ اللہ سے جب دعا مانگتے ہیں تو اپنی دعاؤں میں یہ دعا بھی شامل فرما لیتے ہیں ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما کہ پروردگار ہمیں جہنم کے عذاب سے نجات عطا فرما دے اے رب العالمین ہمیں جہنم کے عذاب سے دور کر دے یا جہنم کے عذاب کو ہم سے ہٹا دے ان عذابها كان غراما بے شک جہنم کا عذاب چمٹ جانے والا ہے جس کو پکڑ لے گا اسے کوئی چھڑا نہیں سکتا ہے انہا ساعت مستقرا و مقاما جہنم یہ ٹھکانے کے اعتبار سے بہت ہی بری جگہ ہے بہت ہی برا ٹھکانہ ہے اس دنیا کے اندر جو لوگ بھی زندگی گزارتے ہیں گرمی سے ہر کسی کو پریشانی ہوتی ہے آپ دیکھئے
चाहे वो मुस्लिम हो गैर मुस्लिम हो, मालदार हो गरीब हो, आलिम हो जाहिल हो, काला हो गोरा हो, कोई भी इंसान हो, आप देखिए गर्मी के मौसम में गर्मी से बचाव के लिए अपने घर में कुछ न कुछ इंतजाम करता है, एग्जॉस्ट फैन लगाता है, कूलर लगाता है, पंखे लगाता है, और ज्यादा खुशहाली है कुशादगी है तो रहने वाला अपने घर में एसी का भी इंतजाम कर लेता है, क्योंकि गर्मी भी एक किस्म की तकलीफ है, गर्मी से भी इंसान को प्रॉब्लम होती है, और गर्मी से बचाव के लिए कुछ न कुछ बंदोबस्त हर कोई इंसान करता है। और इस कायनात के अंदर अल्लाह ताला ने मखलूकात में से किसी भी मखलूक के लिए इस बात को रवा नहीं रखा कि कोई किसी को आग से जलाए, कोई किसी को आग से तकलीफ दे। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आग का रब है वही आग से अजाब देने दे सकता है, दूसरे के लिए जायज नहीं है। छोटे छोटे जानवरों को, कीड़ों को, मकोड़ों को, चूटियों को भी आग से जलाना जायज नहीं है, क्योंकि आग का अजाब देने वाली जात कौन है? रब्बुल आलमीन की जात है। कयामत का दिन होगा, लोग अपने आमाल के हिसाब से नतीजे हासिल करेंगे। जो जन्नत में चला गया उसका बेड़ा पार हो गया, और जो जहन्नम के अंदर चला गया तबाहो बर्बाद हो गया। रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया फमन ज़ुहज़िह अनिल नार व उद्खिल अल जन्नत फकद फाज। जो शख्स जहन्नम से हटा दिया गया, जहन्नम से बचा लिया गया, वो उद्खिल अल जन्नत और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फकद फाज, ऐसा शख्स कामयाब हो गया। फमन ज़ुहज़िह अनिल नार, यहां भी अल्लाह ताला ने कामयाबी का मेयार क्या बताया? जो जहन्नम से बचा लिया गया, और जहन्नम को क्या कहा? फमन ज़ुहज़िह अनिल नार, जहन्नम को क्या कहा? आग कहा, आग, क्योंकि जहन्नम के अंदर जो अजाब असल होगा वो आग ही का अजाब होगा, और वो आग बड़ी खतरनाक होगी। इंशाअल्लाह आज के खुतबे में हम उसी आग का तस्करा करेंगे। और इसी तरह से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे इकराम को ये दुआ भी सिखाया करते थे कि ये दुआ भी अल्लाह से मांगा करो, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाब जहन्नम, ए अल्लाह मैं तेरी पनाह तलब करता हूँ जहन्नम के अजाब से, तू हमें जहन्नम के अजाब से बचा ले। وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ, اے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں, تجھ سے پناہ طلب کرتا ہوں قبر کے عذاب سے۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ, اے اللہ میں تجھ سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں دجال کے فتنے سے۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ, اور اے اللہ رب العالمین میں تجھ سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں زندگی اور موت کے فتنوں سے۔ اسی طرح سے अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हदीस है, बयान करते हैं कि अक्सर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुआ मांगा करते थे, ज़्यादा जिस दुआ का तस्करा करते थे, जो दुआ आपकी ज़ुबान पर ज़्यादा जारी रहती थी, वो कौन सी दुआ होती थी? छोटे छोटे बच्चों को भी याद है, कुरान और हदीस के अंदर सबसे जामे तरीन दुआ रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतं वफिल आखिरति हसनतं वकिना अज़ाबन्नार, ए अल्लाह हमको दुनिया की भलाई से नवाज दे, आखिरत की भलाई से भी नवाज दे, और हमको नार से नजात अता फरमा दे, नार यानी आग से, जहन्नम के अदाब से। माए बहने भी इस खुतबे को सुन रही है, गौर करें, उनका आग से बहुत गहरा ताल्लुक है,
नाश्ता बनाएंगे तो आग के पास रहना है, खाना बनाएंगे तो आग के पास रहना है। बहुत ही गहरा ताल्लुक है, सुबह शाम आग से उनको जो है सबका पड़ता है। ये दुनिया की आग है, ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। उस जहन्नम की आग को हम कैसे बर्दाश्त करेंगे जो इससे कहीं ज्यादा गर्म होगी। इसी तरह से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स अल्लाह से 3 बार जन्नत तलब करता है तो जन्नत कहती है अल्लाह ऐ अल्लाह इसको जन्नत अता फरमा दे। मन सअल अल्लाह जल अल जन्नत सलास मरात, जो 3 बार अल्लाह से जन्नत मांगे और ये कहे अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्ना اللهم اني اسالك الجنه اللهم اني اسالك الجنه اللہ میں تجھ سے تیری جنت کا طلبگار ہوں اللہ میں تجھ سے تیری جنت کا طلبگار ہوں اللہ میں تجھ سے تیری جنت مانگتا ہوں جنت اس کے حق میں سفارش کر دیتی ہے اور کہتی ہے اللهم ادخله الجنه اے اللہ اسے جنت دے دے یہ تجھ سے جنت مانگ رہا ہے اسے جنت عطا فرما دے وَمَنِ اسْتَجَارَ مِنَ النَّارِ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ اور اگر اللہ کا کوئی بندہ 3 بار اللہ سے جہنم سے پناہ طلب کرتا ہے جہنم سے عذاب کے عذاب سے بچنے کے لیے اللہ رب العالمین سے دعا مانگتا ہے اور کہتا ہے اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار اے اللہ تو مجھے جہنم سے نجات عطا فرما جہنم سے بچا لے تو جہنم کیا کہتے ہیں معلوم ہے قالت النار اللہم اجرہ من النار کہتی ہے اللہ اس کو تو جہنم سے نجات عطا فرما دے جہنم سے نجات عطا فرما دے تو یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اس سے پتا چلتا ہے کہ ہمیں اپنی دعاؤں میں یہ دعا بھی شامل کرنے چاہیے کہ اللہ مجھے جنت عطا فرما دے اللہ مجھے جنت عطا فرما دے دنیا کی دولت دنیا کے روپے اور پیسے مانگے ہم عزت مانگے کوئی حرام چیز نہیں ہے مانگنا چاہیے لیکن اللہ سے جنت بھی مانگنی چاہیے جنت ہی اصل ہمارا گھر ہے جنت ہی اصل ہمارا ٹھکانہ ہے جنت کی زندگی اصل زندگی ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا تم لوگ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو اور آخرت کی زندگی ہمیشہ باقی رہنے والی کبھی ختم ہونے والی نہیں اللہ اکبر اسی طرح سے جنت اور جہنم کا جب تذکرہ آتا ہے تو سب سے پہلے ان کا نام سامنے آتا ہے ان کے دروازے سامنے آتے ہیں نام کیا ہے جہنم کے دروازے کتنے ہیں جنت کے دروازے کتنے جنت کے 8 دروازے ہیں اور جہنم کے 7 دروازے ہیں جنت کے دروازوں کا تذکرہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر فرمایا باب الصلاۃ باب الجہاد باب الریان باب الصدقہ باب الحج باب الایمن باب الكاظمین والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس باب الذکر اور بعض روایتوں میں باب العلم کا بھی تذکرہ ملتا ہے یہ 8 دروازے جنت کے ہیں اور جہنم کے بھی جو دروازے ہیں وہ 7 ہیں جہنم ہے ایک نام ایک دروازے کا نام دوسرے کا نام صغیر ہے تیسرے کا نام لزا ہے چوتھے کا نام حتمہ ہے پانچویں کا نام سقر ہے چھٹے کا نام جہیم ہے اور 7ویں کا نام حاویہ ہے چونکہ جہنم کی آگ اصل موضوع ہے اس لیے ہم اسی پر بات کریں گے جہنم کی آگ کو کیا کہا اللہ نے قرآن میں جہنم کی آگ کا تذکرہ رب العالمین نے کرتے ہوئے فرمایا نار اللہ الموقدہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ التی تطلع علی الافدہ وہ جہنم کی آگ دلوں تک پہنچ جائے گی دنیا میں اگر آگ لگ جائے اور گھر میں آگ پہنچ جائے آدمی کے جسم کو جلانے لگے ابھی وہ آگ اوپر ہوتی ہے اس دنیا کی آگ کی گرمی کو محسوس کر کے دل دم توڑ دیتا ہے یعنی دل کا چلنا بند ہو جاتا ہے آگ دل تک پہنچنے سے پہلے انسان مر جاتا ہے
ये आग दिल तक नहीं पहुंच पाती, दूर ही रहती है। ठंडी का मौसम आता है, बहुत सारे लोग आग जलाते हैं ठंडक हासिल करने के लिए, लेकिन आग के शोले जब बुलंद होते हैं लोग पीछे हटना शुरू कर देते हैं। ये जहन्नम की आग तो नहीं है ना, जहन्नम की आग नहीं है, तुमने खुद गर्म की है इसको, तुमने खुद बहका धड़का बहका जो है इसको भड़काया है, इसमें लकड़ी तुमने डाली, माचिस तुमने लगाई और इसको तुमने जो है गर्म किया ताकि हम ये हमारे बदन को गर्मी पहुंचे। ठंडी का मौसम है, तुम गर्मी हासिल करने के लिए आग के करीब पहुंचते हो, लेकिन दुनिया की आग के शोले तुम्हारे करीब आते हैं तो तुम उससे भागने लगते हो। ये आग की खतरनाक है कि नहीं है कि दुनिया की आग से गर्म किया हुआ तवा जिसमें हमारी माए और बहनें रोटी पकाती हैं उस पर एक मिनट के लिए अगर ये कहा जाए उंगली रख कर देखो ये दुनिया की आग बर्दाश्त कर सकती हो या नहीं कर सकती, अगर इसको आग को बर्दाश्त नहीं कर सकती तो उस जहन्नम की आग उससे भी ज्यादा खतरनाक है, उससे भी ज्यादा गर्म है। अल्लाह अकबर, मैं जिक्र कर रहा था नारुल्लाहिल मुकदा, अल्लाह की भड़काई हुई आग है, पानी डालने से भी खत्म ना हो, पत्थर फेंकने से भी खत्म ना हो, मिट्टी फेंकने से भी खत्म ना हो, किसी भी तरह उस आग को बुझाया नहीं जा सकता। जिसको पकड़ लेगी कोई भाग नहीं सकता, कोई उससे अपने आप को छुड़ा नहीं सकता। नारुल्लाहिल मुकदा, अल्लामा तस्तरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं अल्लाह की भड़काई हुई जहन्नम की आग इतनी खतरनाक है, कहते हैं ला तखमदु बि अकलिल जल्दी वल लहमी, जल्दी वल लहमी ये चमड़ों को जलाकर खाकर भी ठंडी नहीं होगी, चमड़ों में घुस जाएगी, चमड़े जल जाएंगे लेकिन आग ठंडी नहीं होगी, जिल्द जलाएगी, इसी तरह से गोश्त को जला डालेगी लेकिन ठंडी नहीं होगी। हत्ता यखलूसा हरुहा इलल कुलूब, यहां तक कि उस जहन्नम की आग की गर्मी दिल तक पहुंच जाएगी। अल्लती तत्तलियु अलल अफ़ीदा, कम से कम 30वें पारे का तर्जमा और तफसीर अगर मुसलमान समझ जाए तो भी बहुत सारी बातें समझ में आ जाए। 30वां पारा जो आमतौर से नमाज में पढ़ा जाता है, जहरी नमाजों में उसकी सूरतें हम सुनते हैं, इमाम साहब उसकी तिलावत करते हैं, नारुल्लाहिल मुकदा, कितनी बार आपने ये आयत सुनी होगी नमाज में तिलावत करते हुए इमाम जब पढ़ता है। लेकिन आज आप इसका माना याद करके जाइएगा, कितना खौफनाक माना इसका मुफस्सिरीन ने बयान किया है। साबित बुनानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं तहरीकुहुम इलल अफ़ीदा वहुम अहयाउन, जहन्नम की आग उनके दिलों को तक पहुंच जाएगी, दिलों तक जलक तक पहुंच जाएगी, तहरीक हुमिल अल्लफिदा उनके दिलों तक को जलाने लगेगी जबकि वो जिंदा रहेंगे। मैंने कहा दुनिया में आग लग जाए जिस्म के अंदर, अभी वो दिल तक नहीं पहुंचती है आग, इंसान मर जाता है, लेकिन वो आग जहन्नम की चमड़ा जलाकर हड्डियों को पार करके गोश्त को जलाकर डायरेक्ट दिल में घुस जाएगी, और दिल में जब घुस जाएगी तो भी मौत नहीं आएगी, इंसान मरेगा भी नहीं और उसको दर्द बहुत ज्यादा होगा, तकलीफ बहुत ज्यादा होगी। आपने कभी गौर किया कोई आदमी अगर आपके पीठ पे मुक्का मारे आपको उतनी तकलीफ नहीं होती है, आपके हाथों पे मुक्का मार दे आपको तकलीफ नहीं होती है, कोई आपके सीने पे मार दे आप तड़पने लगते हैं, चीखने चिल्लाने लगते हैं, क्योंकि सीने में सबसे कीमती चीज है, सबसे नाजुक चीज है, उसका नाम दिल है। नाम क्या है? दिल है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे जिस्म में गोश्त का लोथड़ा है, जब तक वो दुरुस्त रहता है पूरा जिस्म दुरुस्त रहता है, और जब वो खराब हो जाता है पूरा जिस्म खराब हो जाता है। वो क्या है? वला वही अल कल्ब, वो दिल है। दिल, दिल सबसे जो है कीमती चीज है, दिल ये सबसे नाजुक चीज है, दिल ही से इंसान के अंदर नेकी और बुराई में तमीज करने की सलाहियत बाकी रहती है, दिल खराब हो जाए तो इंसान बर्बाद हो जाता है। इसी तरह से अल्लामा बैज़ावी रहमहुल्ला, हाँ तो साबित बनानी रहमहुल्ला फरमाते हैं
कि आग उनके दिलों तक पहुंच जाएगी और वो जिंदा होंगे। और जब आग उनके दिलों पर लग जाएगी, दिलों को आग जहन्नम की आग के शोले जलाना शुरू करेंगे। लकद बलग मिनहुम अल-अज़ाब, अल्लाह के अज़ाब का हकीकी मजा तब जहन्नमियों को मिलना शुरू होगा। जहन्नमियों को हकीकी मजा आग की, जहन्नम का, आग के अजाब का, जहन्नम के अजाब का, जहन्नम की आग का कब मिलेगा? जब वो आग पूरा जिस्म जलाते जलाते दिलों तक पहुंच जाएगी और दिल को जलाना शुरू करेगी। आदमी मरेगा नहीं, जिंदा रहेगा। कहते हैं साबित बनानी रहे मोहल्ला ये कहकर रोने लगते थे, जब आग दिल तक पहुंच जाएगी फिर आग के जरिया जो जहन्नमियों को तकलीफ होगी उसको बयान नहीं किया जा सकता। अल्लाह हम सबको जहन्नम के अजाब से निजात अता फरमा दे। और कुरान मजीद में रब्बुल आलमीन ने जहन्नम का तस्करा अलग अलग तरीके पर फरमाया है। कहीं जहन्नम कहा, कहीं सकर कहा, कहीं हाविया कहा, कहीं लजा कहा, कहीं कुछ कहा, कहीं कुछ कहा। लेकिन मैंने सर्च करके देखा शामिला के अंदर, अल मक्तबतुश शामिला में, तो 90 से ज्यादा बार अल्लाह ने जहन्नम को अन्नार कहा है। 90 से ज्यादा बार अन्नार कहा, अन्नार अन्नार, अन्नार से डरो, अन्नार से डरो। वकूद अन्नास वल्हिजारा, वो जहन्नम की आग इतनी खतरनाक है जिसमें कोयला नहीं हो डाले जाएंगे, कोयले नहीं डाले जाएंगे, लकड़ियां नहीं उसके डालकर उसको दहकाई जाएगी, बल्कि उसके ईंधन कौन होंगे? वकूद अन्नास वल्हिजारा, आग खतरनाक है, उसके ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। इंसानों को डाला जाएगा दहकाने के लिए और पत्थरों को डाला जाएगा। और इसी तरह से अल्लामा बैज़ावी रहमतुल्लाह की तफसीर आप सुनिए, गौर से सुनिएगा क्या बयान करते हैं। कहते हैं वो तख्तीसुहा बिज़िक्र लिअन्नल फुआदा अल्तफु मा फिल बतन मा फिल बदनी व अशद्दुहु तअल्लुमन। कहते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहन्नम की आग का तस्करा करते हुए ये क्यों कह दिया, ये क्यों कह दिया? नारुल्लाहिल मुकदा अल्लती तत्तली वलल अफिदा, जो जहन्नम की आग लोगों के दिलों तक पहुंच जाएगी। अरे हाथ तक पहुंच जाए, पैर तक पहुंच जाए, सर तक पहुंच जाए, ये सारे तस्करे नहीं किए अल्लाह ताला ने। क्या तस्करा किया? ये आग दिलों तक पहुंच जाएगी, क्योंकि दिल ये इंसान के जिस्म में सबसे हसास तरीन जगह है, हसास तरीन उज्व है। मैंने कहा पीठ पे मारे इंसान को तकलीफ होती है लेकिन कम होती है, हाथों पे मारे तकलीफ होती है कम होती है, लेकिन कोई सीने पे खींच के मार दे इंसान तड़प कर गिर जाता है, क्योंकि सीने के अंदर क्या है? दिल है। उस दिल तक अल्लाह ताला, जहन्नमियों के दिल तक अल्लाह ताला उस आग को हुक्म देगा, तब पहुंच जा और इनके दिलों को तू जला दे, इनके दिलों तक तू अपने शरों को पहुंचा दे। कहते हैं इमाम बैज़ावी रहमहुल्लाह कि दिल का अल्लाह ने तस्करा क्यों किया, अल्लती तत्तली वल अफिदा की तफसीर करते हुए फरमाते हैं दिल का तस्करा इसलिए किया कि जहन्नम की आग दिलों तक पहुंच जाएगी, इसलिए किया लिअन्नल फुआदा अल्तफु मा फिल बदन, ये दिल पूरे जिस्म के अंदर सबसे ज्यादा कमजोर चीज है, सबसे ज्यादा लतीफ चीज है, सबसे ज्यादा एहसास की जगह है, सबसे ज्यादा हसास अज़्व है, कि दिल में थोड़ा सा दबाव पड़ जाए इंसान को महसूस होता है हाँ कोई हमें तकलीफ दे रहा है, कोई परेशान कर रहा है, चाहे वो जुबान से तकलीफ पहुंचाए, चाहे हाथ से मारे, चाहे जिस्मानी तकलीफ के जरिया वो दिल को जो है कमजोर करने की कोशिश करे। दिल ये तमाम आज़ा में, जिस्म के तमाम हिस्सों में दिल सबसे कमजोर अज़ो है, सबसे कमजोर अज़ो है। वह अशद्दुहु तअल्लुमन, और सबसे ज्यादा तकलीफ की जगह है। दिल को दबाएंगे तो तकलीफ बहुत ज्यादा होती है। जैसे कोई आदमी जख्मी हो तो पूरे जिस्म में कहीं दबाओगे उसको उतनी तकलीफ नहीं होगी, लेकिन जख्म पे ऐसे दबा दोगे तो तड़प जाएगा, कहेगा यहां मत छुओ, तकलीफ बहुत ज्यादा है। डॉक्टर जब ऑपरेशन करता है मरीज का या उसको चीर चीर फाड़ करता है उसके जख्मों का, तो उसको सुन का इंजेक्शन लगा देता है,
सुन का इंजेक्शन लगा देते ताकि इसको एहसास ना हो, तो जख्म को दबाएंगे पूरे जिस्म में जहां जख्म होता है। आदमी कहता है हर जगह तुम मारो लेकिन यहां मत मारो, यहां तकलीफ है, यहां जख्म है, यहां दर्द है, यहां बहुत ज्यादा हमको तकलीफ होती है। ऐसे पूरे जिस्म में आग पहुंचेगी, हर जगह तकलीफ होगी, लेकिन जब वो आग दिल को पहुंच जाएगी तो सबसे ज्यादा तकलीफ होगी। लअन्नहु अशद्दु تعلمًا أو لأنه محل العقائد الزائفة ومنشأ الأعمال القبيحة اور اس لیے اللہ تعالی دل تک جہنمیوں کے دل تک جہنم کی آگ کو پہنچائے گا۔ گناہ اسی لیے کرتے تھے دل میں کفر چھپا ہوا تھا، गुनाह इसीलिए करते थे दिल में शहवत जोश मार रही थी, गुनाह इसीलिए करते थे दिल के अंदर गंदे अकीदे पाए जाते थे। भाई दिल ही बुरा होता इंसान बुरा हो जाता, दिल अच्छा हो तो इंसान भी अच्छा हो जाता है। इसीलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ करते थे तो ये दुआ भी मांगते थे, अल्लाहुम्मा आति नफ्सी तक्वाहा وَزَكِّهَا أَنْتَ خَيْرُ مَنْ زَكَّاهَا، اے اللہ میرے دل تقوی عطا فرما دے، میرے نفس کو تقوی عطا فرما دے، تو ہی اس نفس کو پاک کرنے والا اور پاکیزہ کرنے والا ہے، تو ہی اس نفس کا مالک ہے۔ اللہ اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دنیا کی آگ جس کو تم جلاتے ہو، जिसको तुम भड़काते हो, जिसके शोलों पर खाना रखकर तुम पकाते हो, ये दुनिया की आग जहन्नम की आग के 70 हिस्सों में से एक हिस्सा है। दुनिया की आग जहन्नम की आग के 70 हिस्से किए जाए उनमें से एक हिस्सा है। सहाबे किराम ने कहा अल्लाह के पैगंबर अल्लाह को अजाब देना था तो दुनिया की आग से क्यों नहीं अजाब दिया, अल्लाह ने यही अजाब के लिए काफी थी, दुनिया की आग ही हमें अजाब देने के लिए काफी थी। लोगों ने कहा अल्लाह के पैगंबर ये दुनिया की आग ही काफी थी अजाब के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसे उनहत्तर हिस्से ज्यादा गर्म रखा गया, जहन्नम की आग को दुनिया की आग से 69 हिस्से ज्यादा गर्म रखा गया। और इस तरह से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम की आग की हौलनाकी का तस्करा फरमा दिया। उसके बाद एक और हदीस आप सुन लीजिए, आपने ये हदीस तो सुनी होगी, इन शिद्दत अल हर मिन फैह जहन्नम, गर्मी की शिद्दत जहन्नम की सांस से होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक मर्तबा जहन्नम ने अल्लाह से कलाम किया और जहन्नम कहने लगी ए अल्लाह मेरे अंदर इतनी गर्मी है कि मेरे बाद हिस्सों को खा लिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने जहन्नम को सांस लेने की इजाजत दी कि एक बार तुम सांस अंदर खींच सकती हो और दूसरी बार बाहर निकाल सकती हो। उसके बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब गर्मी दुनिया में ज्यादा पड़नी लगे, दुनिया में गर्मी ज्यादा होने लगे, फअब्रिदु बिज़ुहर तो जोहर की नमाज ठंडी करके पढ़ा किया करो, जोहर की नमाज थोड़ी मौखर कर दिया करो गर्मी के दिनों में। फ़इन्न शिद्दतल हर्री मिन फ़ैही जहन्नम, क्योंकि जहन्नम की सांस से दुनिया में गर्मी बढ़ जाया करती है। जब वो सांस को बाहर फेंकती है तो दुनिया में गर्मी ही गर्मी हो जाती है, बहुत सारी मशीनरियां पंखे एसी सब फेल हो जाते हैं, हर जगह इंसान पसीने में डूबा नजर आता है। और इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वह अशद्द मा तजिदून मिन अज़्ज़म हरीर, और जहन्नम
जब सांस को अंदर खींचती है, पूरी दुनिया की गर्मी को निगल जाती है और दुनिया में बहुत ज्यादा सर्दी होने लगती है। यह हदीस है। इस हदीस को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, ठंडी कब होती है दुनिया में? जब जहन्नम सांस को अंदर की तरफ खींच लेती है तो पूरी दुनिया की गर्मी को अंदर ले लेती है, दुनिया में ठंडक पड़ने लगती है। और जब वो सांस को बाहर फेंकती है तो दुनिया में गर्मी होने लगती है। लेकिन जो हदीस में जिक्र कर रहा हूं आपके सामने, उस हदीस का मौजू है जहन्नमी की सांस। एक है जहन्नम की सांस, वो सांस बाहर फेंके तो दुनिया में गर्मी से लोग परेशान हो जाएं, और जहन्नम सांस अंदर खींच ले तो दुनिया में ठंडी पड़ने लगे। ये जो हदीस है अबू याला ने अपनी मुसनद में जिक्र किया है, और इसके रावी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं। बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ कान फी हादल मस्जिद मियात अल्फ औ यज़ीदून। आप मस्जिद नबवी में मौजूद थे, आपने फरमाया अगर इस मस्जिद में 1,00,000 या उससे ज्यादा नमाजी जमा हो जाएं, इस मस्जिद के अंदर 1,00,000 या उससे ज्यादा नमाजी जमा हो जाएं, वो फीह रजुलुम मिन अहलिल नार, और इन 1,00,000 लोगों में जहन्नम से एक जहन्नमी आ जाए, जहन्नम से एक जहन्नमी आ जाए जो जहन्नम की आग में जल रहा था, फतनफसा, और वो जहन्नमी इस मस्जिद में आकर अपनी सांस को बाहर फेंक दे, फतनफसा फासाबहुम नफ्सुहु, और उसकी सांस लोगों तक पहुंच जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लहतरकल मस्जिद व मन फी, तो मस्जिद भी और सारे मुसल्ली सब जल जाएं, सारे के सारे जलकर खाकिस्तर हो जाएं। कैसे? उस जहन्नमी की सांस के दरिया, इतनी खतरनाक सांस जहन्नमी की होती है, आग में उसकी सांस की गर्मी से आपने फरमाया 1,00,000 या उससे ज्यादा लोग भी जल जाएं और मस्जिद भी जल जाए। अल्लामा अल्बानी रहमहुल्लाह ने सहीहा के अंदर इसको 2509 नंबर पे नकल किया, सही करार दिया। ये हदीस सही है कि एक मस्जिद में 1,00,000 या उससे ज्यादा नमाजी आ जाए और एक जहन्नमी वहां दाखिल कर दिया जाए लोगों के दरमियान, और वो अपनी सांस को बाहर फेंक दे, जैसे अंदर खींचता वैसे बाहर फेंके, तो उसकी सांस की गर्मी से 1,00,000 लोग सब जल जाएंगे और मस्जिद भी जल जाएगी। कितनी खतरनाक आग है, कितनी खतरनाक जहन्नम की आग है। इसी तरह से जहन्नम के अंदर जो माहौल होगा उसको भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि जहन्नम के अंदर जो घर होगा, जहन्नमियों को जो घर मिलेगा वो भी आग का होगा, अजाब जो होगा वो भी आग का होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, लहुम मिन जहन्नम मिहादुन व मिन फौकिहिम गवाश, उनके लिए जहन्नम की आग का बिछौना होगा और ऊपर आग का लिहाफ होगा। जहन्नम के अंदर आग ही आग है, अजाब भी आग का, बिछौना भी आग का, ओढ़ना भी आग का, और कपड़ा भी आग का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, कुत्तियत लहुम सियाबुम मिन नार, उनके लिए जहन्नम की आग के कपड़े काट कर उनके लिए कपड़े बनाए जाएंगे, युसब्बु मिन फौकी रुऊसिहिम अलहमीम, और उनके सरों पर खोलता हुआ पानी जहन्नम का डाला जाएगा, युसारु बिही मा फी बुतूनिहिम, इतना गर्म पानी होगा वो सर पर डालेंगे, जहां से गुजरेगा सबको गलाता वो पानी जो है खत्म, आग वो खत्म कर देगी गला करके, सब कुछ गल जाएगा।
وكلما ارادوا ان يخرجوا منها من غم يعيدوا فيها جب جب وہ جہنمی اس سے بھاگنا چاہیں گے نکلنا چاہیں گے उसी में वापस लौटा दिए जाएंगे। मेरे भाइयों, ये जहन्नम की आग का मैंने आपके सामने तस्करा किया। अल्लाह हमको इन बातों पर अकीदा रखने की तौफीक अदा फरमा, इन बातों पर यकीन करने की तौफीक अदा फरमा। और ये जहन्नम का जो मामला है इतना हैबतनाक है और इतना खौफनाक है। एक मिसाल बयान करके मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। जहन्नम की गहराई का तस्करा एक बार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। कहते हैं रावी हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक बार हम लोग मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे, इतने में धमाके की आवाज आई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, लोगों मालूम है ये धमाके की आवाज क्या है? लोगों ने कहा, अल्लाह व रसूलुहु आलम। कहा, अल्लाह उसके रसूल ज्यादा बेहतर जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हादा हजरुन, ये वो पत्थर है, रुमिया बिही फिन्नार मुंज़ सबईन खरीफन फहु यहवी फिन्नार अलआन हत्ता इंतहा इला क़हरिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरे एक पत्थर को 70 साल पहले जहन्नम के ऊपरी दरवाजे पर डाला गया था, गिरते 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 70 साल उसको जहन्नम की आखिरी तह में पहुंचते टाइम लगा, 70 साल के बाद वो पत्थर नीचे पहुंचा। इतना खतरनाक खौफनाक है जहन्नम का मंजर कि एक पत्थर ऊपर डाला जाए, गिरते गिरते नीचे पहुंचने में उसको 70 साल लग जाए। और यही वो मंजर है, जहन्नमी देखेंगे और जहन्नमियों को जब जहन्नम में डाला जाएगा ऐसे टेढ़ लगा लेंगे, जहन्नम में जाना नहीं चाहेंगे। अल्लाह ने फरमाया सूरह तूर के अंदर, वत्तूर वकिताबिम मस्तूर फी रक़्म मंशूर वल बैत अल मामूर वस सक़्फ अल मरफू वल बहर अल मसजूर इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ मा लहू मिन दाफ़िअ यौमा तमूरु अस-समाउ मौरा व तसीरु अल जिबालु सैरा फ़वैलुन यौमइज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन अल्लज़ीना हुम फी ख़ौज़िन यलअबून। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया, यौम युदउना इला नार जहन्नम दा हाज़िहि नार अल्लती कुंतुम बिहा तुकद्दिबून। जहन्नमियों को कहा जाएगा, जहन्नम में दाखिल हो जाओ। वो कहेंगे, हम दाखिल नहीं होंगे। फरिश्ते धक्का दे दे करके एक एक को जहन्नम में मुंह के बल दाखिल कर देंगे। धक्का क्यों दिया जाएगा मालूम है? एक मिसाल में बयान करके मैं अपनी बात स्टॉप करता हूं। धक्का एक मिसाल इस तरह से आप समझिए कि कोई एक जंगल में बयाबान में एक अंधा कुआं है, वहां किसी का गुजर वहां से नहीं होता, काफी गहरा कुआं है। उस गहरे कुएं में अंधेरा भी है, उस गहरे कुएं में जहरीले सांप भी हैं, उस कुएं के जहरीले गहरे कुएं में जहरीले सांप और बिच्छू हैं और खतरनाक चीजें हैं। अब कोई आदमी ऐसा हो, लोग उसको पकड़ कर ले जाएं और कहेंगे, देख ये अंधा कुआं बहुत ही गहरा है, इसकी गहराई में अंधेरा भी है और इसकी गहराई में जहरीले सांप भी हैं, बिच्छू भी हैं, हम सारे तेरे साथ चल रहे हैं, तुझे एक मिनट के लिए या 5 मिनट के लिए हम इस कुएं में दाखिल करके फिर उस पर उठा लेंगे, तुझे निकाल लेंगे। क्या कोई उस कुएं में दाखिल होना चाहेगा? उस गहरे कुएं में जहां आग है, जहां सांप और बिच्छू हैं, जहां अंधेरा ही अंधेरा है, उस खतरनाक कुएं में अगर किसी को 1 लाख रुपया भी दिया जाए और कहा जाए 5 मिनट के लिए आप इसमें गुजारो, हम ऊपर खींच लेंगे, आपको निकाल लेंगे, कोई नहीं जाना चाहेगा। मेरे भाइयों, ये दुनिया का कुआं है, इसमें कोई जल्दी खतरनाक कुएं में दाखिल नहीं होता। वो जहन्नम कितनी गहरी है, कितनी खतरनाक है। कुरान कहता है उसकी खौफनाकी को देखकर जहन्नमी डर जाएंगे, तो फरिश्ते धक्का दे दे करके उनको जहन्नम में दाखिल करेंगे।
अल्लाह से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम तमाम मुसलमानों को जन्नत और जहन्नम पर यकीन और अकीदा रखने की तौफीक अदा फरमा। अल्लाह हमारे दिलों में जन्नत की तलब और उसका शौक पैदा फरमा, जहन्नम का खौफ और उससे बचने की तौफीक अदा फरमा। अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में अला मकाम अदा फरमा और जहन्नम के अजाब से नजात अदा फरमा। जब तक भी जिंदा रहें ईमान पर कायम रख और ईमान पर साबित कदम रख और हम सबको ईमान के साथ मौत नसीब फरमा। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अलअज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम व अलैकुम बर रऊफुर रहीम।